चल वो काम कर। मुझे तुमने खांसी हो गई क्या? गले में अजीब सा क्यों हो रहा है? खांसी होने वाली है क्या लग रहा है? अरे यार वो भी गर्म पानी दे दो यार, नमक डाल के, गले में दर्द हो रही है। अबे यार इस खांसी सोने भी नहीं दे रही है। मेरा सिरप दे दो, कहाँ रखा है? ये रखा है। इससे ठीक हो जाएगा क्या पता। डॉक्टर साहब खांसी हो रही है, अभी कल ही बढ़ी है, मतलब 2-4 दिन से बढ़ गई है। मुझे चावल मत देना, डॉक्टर ने मना करा है, वरना और बढ़ जाएगी खांसी। अबे क्या जो अबे यार हंस नहीं रहा हूँ तो खांसी हो रही है यार। खड़खड़ हो रही है यार सीने में, डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा कल।